घुटने में अगर कट कट की आवाज़ आ रही है तो दिक्कत की तो बात है ना। गाड़ी में कट कट की आवाज़ आ रही तो क्या करते हो, सर्विसिंग हो जाती है ना। तो घुटने के अंदर कट कट की आवाज़ आती है, सबसे बड़ा कॉज है वो है पटेला की माल ट्रैकिंग। मतलब अगर मेरा पटेला ये ऊपर लेडी उठ के चले तो कोई कट कट की आवाज़ नहीं आएगी। ये अगर चिपक के चलने लगे तो कट कट की आवाज़ आएगी, खटर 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 खटर। ये एक आवाज़ कब बढ़ेगी, जब सीढ़ियों पे चढ़ेंगे या फिर हम नीचे लेवल से ऊपर आएंगे, या फिर हम अगर घुटने पे हाथ रखें और बोले भाई मोड़ो अपने पैर, तो खर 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 कट कट कट। ये बेटा अगर लंबे समय तक होता रहा तो ये घुटने के पटेला के पीछे वाला कार्टिलेज खराब हो जाता है, घिस जाता है ना। इसको ठीक करने का एक ही तरीका है, एंटी एजिंग एक्सरसाइज। अब एंटी एजिंग एक्सरसाइज हमारे फिजियोथेरेपिस्ट कराते हैं और कम लोगों को नॉलेज है इसके बारे में। जब भी कोई एक्सरसाइज होगी, मसल ग्रो करने में कितना टाइम लगेगा, तो 6 महीना तो मिनिमम है बेटा। उससे पहले तो कोई ग्रोथ हो ही नहीं सकती ना। 1 साल में। और 1 साल के अंदर आप एक ही एक्सरसाइज करोगे, बदलोगे, वेट बढ़ाओगे, ये भी घुटना वही है, सेम ही मांसपेशियाँ। तो जब तक आपका पैर ऐसा मोटा तगड़ा दिखने लगेगा ना, तब तक ये उठेगा नहीं। अच्छा। सो एंटी एजिंग एक्सरसाइज डिफ़िकल्ट होती है, हम आपको सिखा सकते हैं। जैसे आज आपको कराएंगे और हर सप्ताह हम आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन आपकी पर्सनल ट्रेनिंग देंगे, पीटी होता है ना जो। अच्छा। और धीरे धीरे जैसे पीटी एक्सरसाइज बढ़ाता है वैसे हम बढ़ाएंगे। अच्छा। तो उठ जाएगा घुटना और फिर कट कट करना बंद कर देगा। तो एक तो फ़ायदा मिला, मेरा कट कट नहीं कर रहा। दूसरा फ़ायदा, मेरे को कभी नी रिप्लेसमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बुढ़ापा इसी से चालू हो रहा है ना। बुढ़ापे की शुरुआत तो 30 साल से होने लग गई। तो अगर आप 20 या 30 साल की एज में एंटी एजिंग एक्सरसाइज चालू करेंगे तो मांसपेशियाँ भी बहुत, जितने भी हमारे टॉप लेवल एथलीट्स हैं ना वर्ल्ड के, उसके बिना वो खेल ही नहीं पाएंगे। मसल तो वही है ना। तो एंटी एजिंग एक्सरसाइज का मतलब हम अपनी सारी मसल्स को इन्वॉल्व कर रहे हैं। हम अपने हिप, कोर, पैर, फुट में एक भी मांसपेशी छोड़ नहीं रहे हैं। जिम में प्रॉब्लम क्या होती है, हम कुछ कुछ मांसपेशियों की एक्सरसाइज नहीं करते, कुछ की करते, कुछ देख दुखा के कर रहे हैं। चालू करा दो, ज़रूरी है आपके लिए। दूसरा, कुछ एंटी एजिंग सप्लीमेंट्स लो, NMN ले सकते हो, ALA ले सकते हो, क्यूरसेटिन ले सकते हो, क्रिएटिन लो, प्रोटीन लो और एक्सरसाइज चालू कराते हैं। कट कट को नज़रअंदाज किया तो 10 साल बाद घुटना हाथ से गया। इसमें 3-4 महीने का इन्वेस्टमेंट समझो कि हम ढंग के कोच की गाइडेंस के अंदर कसरत कर रहे हैं जो एक्सपर्ट है अपने फील्ड में। और 4 या 5 महीने बाद मुझे मालूम है कि मेरे को वीक में 2 दिन लेग की कौन सी एक्सरसाइज करनी है। अनजान नहीं हूँ मैं कि हाँ जी ये 20 एक्सरसाइज करनी है, 10-10 के करीब जो भी शेड्यूल बनेगा वही एक्सरसाइज हम जिंदगी भर करते रहें कंटिन्यू। 3-4 महीने मेहनत कर लो बस।